कसम से। क्या नाम है आपका? धर्मपाल कुमार। हाँ, धर्मपाल कुमार। धर्मपाल जी देखो अब हमारे लिए क्या बना रहे हैं, बचपन की यादें ताज़ा कर रहे हैं हमारी। कितने का भैया ये मोर? 10 रुपये। च्युइंगम होती है ये? चिकन जैसे होते चिंगम जी। अच्छा, अंदर खा सकते हैं इसको अपन? मेरे को च्युइंगम की। चाहिए। पहले एक तो बनने दो। हाँ, ये तो कुछ चीज नहीं है। इसमें प्याज व्याज थोड़ी डलता है? नहीं करता है। खाली देखने के मुंह में चिपकेंगे।